Hey friends, in this video we are going to study about the water vascular or ambulacral system, which is a very unique property to echinoderms. In the phylum Echinoderms, we are going to study about this system in Asterias rubens, which is starfish or also known as sea star. So here we can see the diagram of the starfish, which is representing its five arms and the central disc. Here we can see the spines are present. This represents the anus, and here is a structure known as medullary porite. Now this system, the water vascular system, is like very much similar to the canal system of Saini, but both are different and they are unique to their own phylums. So this system is derived from coelom, from which it separates during the development of the animal. तो ये coelom से derive हुआ है और ये जो है separate हो जाता है system when the development of animal occurs. Now in this system there is a water inlet path, and then the system circulation of water takes place within the body, and after that the outlet path is also present. तो ये पूरा जो system है, एक पानी अंदर जाना, फिर पूरी पूरी body के अंदर circulate करना, and then उसके बाद पानी बाहर निकलना उसी body के अंदर से. तो ये जो है पूरा system जो है कुछ चीजों से मिलके बना है. They comprises of basically stone canal, ring ambulacral vessel, radial ambulacral vessel, podial canals and the tube feet. So ये सारी चीजें जो है मिल के जो है ambulacral system को बनाती हैं. So let's start first of all with the stone canal. So the ambulacral system starts from the medullary porite. The ambulacral system, जो water vascular system है, वो medullary porite से उसकी शुरुआत होती है. And the medullary porite जो है, here we can see this is the structure of medullary porite. और ये जो medullary porite है, it's a flat, subcircular, ciliated plate है, which is situated on the aboral side. Aboral side means near to the anus region. Around the anus is known as the aboral side. So this is the aboral side, and in the interradii. So this is the interradii structure. This is the one arm to दूसरे arm के distance को radii कहेंगे, और यहाँ से यहाँ तक के distance को from the central disc को interradii कहेंगे. So in each interradii. So this is the medullary porite. Next is that this medullary porite, its surface bears a number of radiating, narrow, straight or wavy grooves. तो बहुत से grooves जो है present होते हैं. So here we can see this diagram represents the vertical section of medullary porite. So this is the vertical section of medullary porite. अगर vertically इसको काटेंगे, इस medullary porite को अगर हम vertically काट के देखते हैं, तो इस तरह का structure जो है हमें देखने को मिलता है. Now having at their bottom minute pores. So यहाँ we can see, here we can see there are minute pores are present. So these are the minute pores which is present at their bottom, and these are the grooves. These lining represents the groove of the medullary porite. Now इस तरह से देखेंगे, so these are the pores which is present over there, and they are having the pores further extends downward into very short tube which is known as the pore canal. तो pore canal present है, medullary porite के ऊपर बहुत सारे cilia भी present हैं, and these pore canal unite further to form the collecting canal. तो ये दोनों unite करके collecting canal form करते हैं, and that collecting canal opens into a small sac like structure. तो एक थैले से छोटा सा structure होता है, which is also known as ampulla. So it opens into the ampulla of the medullary porite. Further, the ampulla opens into the stone canal, and this stone canal is present just beneath the medullary porite. तो ये medullary porite के थोड़ी सी ही नीचे present होता है. So that's how the water reaches from the medullary porite to the stone canal via these pores, and then to the pore canal. After that enters into the collecting canal, from which it enters to ampulla and then reaches the stone canal. So this is the stone canal. Now next is that here we see a diagram. So this is the medullary porite. This is the surface of the medullary porite, and this is ampulla. So here it is very much clear that how the water enters from the pores, and these are the grooves, and cilia are also present over its surfaces,
and then it reaches the ampulla, and then after that it reaches to the stone canal. So this structure, this whole structure, this represents the stone canal. So this is the stone canal. Now the stone canal extends downward following an S shaped course. So hum dekh sakte hain ye ek S shaped structure banata hai. So following an S shaped course, so its wall is supported by calcareous ridges and hence called as stone canal. Iski jo walls hain to ye bahut calcium ki ridges, jo calcareous ridges hain, railing hoti hai calcium ki, usse jo hai surrounded hai. To iski wall jo hai calcium se surrounded hai and that's why bahut hard hoti hai aur isliye iska naam stone canal hai. Right, now here we can see on one side its wall projects into a small into its cavity as a ridge. To जैसे कि सपोज ये पूरा का पूरा कैनाल है, दिस डायग्राम रिप्रेजेंट्स द ट्रांसवर्स सेक्शन ऑफ स्टोन कैनाल इन विच दिस कैल्केरियस रिज दैट बाइफरकेट्स इनटू टू लैमेला दैट इज रोल्ड स्पाइरली. तो यहाँ जो है जो रिज है वो दो तरफ से जो है टू दो जगहों में डिवाइड होके लैमेला फॉर्म लैमेला बना देती है और ये लैमेला जो है they are rolled spirally and they occupy the greater part of the lumen of the stone canal. So this is the lumen of the stone canal which they are, and these ridges occupy the greater part of the lumen of the stone canal. So stone canal ka bahut sara lumen jo hai ye jo ridges hain calcareous ridges hain jo ki bifurcate kar jati hain into two spirally rolled lamella. They are having the lumen. So this is about the transverse section of the stone canal and this is how it appears like. This is the madreporite, starting from the madreporite and then water reaches to the stone canal. Now after that, here we can also see from here in this diagram that this is the stone canal. This is how the stone canal is and this is the axial gland and the axial sinuses, rest of the structure are present. This is the transverse section of the axial sinuses in which we can see the stone canal very clearly, that how it is present like that. Now next thing is that after reaching to the stone canal right here, जब पानी यहाँ तक स्टोन केनाल तक पहुंच जाता है, द नेक्स्ट थिंग व्हाट हैपेंस इज दैट एट इट्स ओवल एंड द स्टोन केनाल ओपन्स इनटू अ फाइव साइडेड केनाल. सो हियर वी कैन सी 1, 2, 3, 4, 5. सो फाइव साइडेड केनाल विच इज कॉल्ड द रिंग एम्बुलेक्रल वेसल और सर्कुलर वाटर वेसल. तो स्टोन केनाल से अब जो है नेक्स्ट जो है देर विल बी एन ओपनिंग ऑफ द फाइव साइडेड केनाल विच इज नोन एज द रिंग एम्बुलेक्रल वेसल और सर्कुलर वाटर वेसल. सो दिस इज द रिंग एम्बुलेक्रल वेसल और सर्कुलर वाटर वेसल. इन द रिंग एम्बुलेक्रल वेसल और द सर्कुलर सर्कुलर वाटर वेसल्स बेसिकली ये जो सिस्टम है दिस इज प्रेजेंट अराउंड द ईसोफेगस अबव द पेरिस्टोम. तो ईसोफेगस के आसपास पेरिस्टोम से ऊपर ये जो स्ट्रक्चर है रिंग एम्बुलेक्रल वेसल वो प्रेजेंट है. अब ये जो रिंग एम्बुलेक्रल वेसल है इट बियर्स ऑन इट्स इनर साइड ए पेयर ऑफ स्मॉल वेसिकल्स. सो दिस स्ट्रक्चर इट बियर्स रिंग एम्बुलेक्रल वेसल ऑन इट्स इनर साइड बियर द पेयर ऑफ स्मॉल वेसिकल्स एंड दीज वेसिकल्स आर नोन एज टाइडीमेंस बॉडी और रेसिमोज ग्लैंड. तो इनको टाइडीमेंस बॉडी या रेसिमोज ग्लैंड कहते हैं एंड दे आर प्रेजेंट इन ईच इंटररेडिया. सपोज ये सेंट्रल डिस्क है, अगर यहाँ पे मैं सेंट्रल डिस्क यहाँ पे देखा जाए तो सेंट्रल डिस्क है तो यहाँ पे 1, 2, 3, 4, 5 इस तरह से 5 प्रेजेंट हैं और हर एक इंटररेडिया में 2 जो है अ पेयर ऑफ रेसिमोज ग्लैंड और टाइडीमेंस बॉडी इज प्रेजेंट विच आर द स्मॉल वेसिकल. तो इस तरह से सेंट्रल डिस्क के हर एक इंटररेडिया में 2-2 प्रेजेंट है, लेकिन जिस तरफ स्टोन केनाल है उस तरफ सिर्फ एक ही प्रेजेंट है, विच मीन्स दैट दे आर टोटल 9 इन नंबर. सो रेसिमोज ग्लैंड और टाइडीमेंस बॉडी दे आर टोटल 9 इन नंबर एंड ऑल्सो आफ्टर दैट द कैविटी ऑफ ईच टाइडीमेंस बॉडी, जो टाइडीमेंस बॉडी या रेसिमोज ग्लैंड जिसका नाम है, इनकी जो कैविटी होती है वो बहुत ज्यादा नंबर्स में, इट इज डिवाइडेड इनटू नंबर ऑफ चैम्बर्स, सो बहुत सारे चैम्बर्स में डिवाइड होती है एंड दे इनकी कैविटी जो है दैट ओपन्स आउट इनटू अ रिंग एम्बुलेक्रल वेसल. सो बेसिकली दीज रेसिमोज ग्लैंड और टाइडीमेंस बॉडी दे ओपन अप इन द रिंग एम्बुलेक्रल वेसल्स. The next thing is the function why the tidyman's body is present. So tidyman's body जो है they contain phagocytes. तो phagocytes का काम क्या होता है, they remove the foreign matter such as bacteria
फ्रॉम इनकमिंग वाटर. सो जैसे कोई भी बैक्टीरिया या कोई भी डस्ट या कुछ भी आ रहा है विच इज पैथोजेनिक विच इज नॉट रिक्वायर्ड. सो टाइडीमेंस बॉडी जो है फैगोसाइटोटिक है इन नेचर. सो दे रिमूव द फॉरन मैटर सच एज बैक्टीरिया फ्रॉम द इनकमिंग वाटर. एक और चीज होती है विच इज नॉट प्रेजेंट इन द स्टार फिश और एस्टेडियस रूबेंस इज दैट पोलियन वेसिकल. तो जो पोलियन वेसिकल है थिन वॉल्ड मस्कुलर सैक स्ट्रक्चर होता है विच इज एबसेंट इन दैम. यूजली बाकी जो एकाइनोडर्म्स है उनमें प्रेजेंट होता है, बस इसमें पोलियन वेसिकल प्रेजेंट नहीं होता है. उनका काम होता है टू स्टोर वाटर, सो दे आर एबसेंट इन दैम. सो हियर वी कैन सी द पोलियन वेसिकल्स आर एबसेंट, दे स्टोर वाटर. So this is about the ring ambulacral vessel. So starting from the medullary to the S-shaped stone canal and then to the ring ambulacral vessel containing 9 tidymens body or racemose gland in each inter radii. After that, अब यहाँ से ring ambulacral vessel से we can see 5 sided जो है यहाँ पे tubes ही channel से निकल रहे हैं. So it is known as the radial ambulacral vessel. तो इनको जो है radial ambulacral vessel कहा जाता है. Third thing is about the radial ambulacral vessel. So let's study about it. So the radial ambulacral vessel gives off 5 cylinder channel. रिंग एम्बुलेक्रल वेसल जो है वो 5 सिलेंडर चैनल देता है जिसका नाम है रेडियल एम्बुलेक्रल वेसल. तो रिंग से रेडियल में ओपन हो जाता है एंड दैट एक्सटेंड्स आउट थ्रू द आर्म्स. तो ये जो रेडियल एम्बुलेक्रल वेसल्स हैं ये आर्म्स ऑफ द स्टारफिश उनमें प्रेजेंट है एंड दे एंड्स इन द टर्मिनल टेंटेकल. तो क्या होता है कि हियर वी कैन सी थ्रू द डायग्राम ये जो पांचों की पांचों रेडियल एम्बुलेक्रल वेसल्स हैं दे आर प्रेजेंट इन द आर्म्स ऑफ द स्टारफिश. सो इफ दीज आर द आर्म्स दे आर टोटल 5 आर्म्स ऑफ द स्टारफिश. तो यहाँ पे देयर इज द प्रेजेंस ऑफ रेडियल एम्बुलेक्रल वेसल. सो रेडियल एम्बुलेक्रल प्रेजेंस इन द आर्म्स ऑफ द स्टारफिश एंड दे एंड्स इन ईच टर्मिनल टेंटेकल्स. तो यहाँ पे जब रेडियल एम्बुलेक्रल वेसल खत्म होगा तो दे एंड इन द टर्मिनल टेंटेकल्स. तो हर एक आर्म में जो है टेंटेकल प्रेजेंट होता है विच इज एट द एंड ऑफ द रेडियल एम्बुलेक्रल वेसल. So after studying the radial ambulacral vessel, the fourth one is the podial canals. So here through the diagram we can understand what is podial canal. So अब ये जो है रेडियल एम्बुलेक्रल वेसल जो है फर्दर अगर एक्सटेंड होता है इस तरह से शॉर्ट ट्यूब्स जो है दोनों साइड जो है निकल रही हैं तो दीज शॉर्ट ट्यूब्स आर नोन एज द पोडियल केनाल. सो दिस इज द पोडियल केनाल. तो वाटर एंटर करता है मेड्रीपोराइट से स्टोन केनाल, स्टोन केनाल से यहाँ रिंग से यहाँ, फिर यहाँ से पोडियल केनाल की ओर. फ्रॉम एस स्टोन केनाल टू द रिंग एम्बुलेक्रल वेसल टू द रेडियल एम्बुलेक्रल वेसल एंड देन टू द पोडियल केनाल. So let's study about the podial canal. Now, each ambulacral vessel gives off alternately on either side a series of short tubes which is known as the podial or lateral canal. दोनों तरफ से जो है radial ambulacral vessels के दोनों साइड में जो है छोटी छोटी ट्यूब्स निकलती हैं जिनका नाम है podial canal और lateral canal. और इनका काम क्या होता है? The opening of the podial canal into tube foot is surrounded provided with a wall that prevents the passage of fluid from the tube feed into the podial canal. Again if we see the diagram, so we can understand this whole through the diagram कि अगर वाटर जो है सपोज यहां से एंटर कर गया अभी रेडियल एम्बुलेक्रल वेसल में, सो फ्रॉम रेडियल इट रीचेस टू द पोडियल केनाल. अ पोडियल केनाल और दिस इज नोन एज द ट्यूब फुट. सो ये जो है ट्यूब फुट है, पोडियल केनाल में एंटर कर गया और ट्यूब फुट, देयर इज अ प्रेजेंस ऑफ वॉल्व इन बोथ बिटवीन देम. सो द ओपनिंग ऑफ द पोडियल केनाल इनटू ट्यूब फुट इज प्रोवाइडेड विद अ वॉल्व विच प्रिवेंट्स द बैक फ्लो ऑफ द वॉटर फ्रॉम द ट्यूब फुट इनटू द पोडियल केनाल. तो सारा का सारा पानी यहां से इसके अंदर चला जाता है और यहाँ पे एक वॉल्व लगा होता है. वॉल्व का काम होता है देखना कि पानी कहीं ट्यूब फुट से दोबारा पीछे तो नहीं चला गया इन द पोडियल केनाल. सो बैक फ्लो को प्रिवेंट करता है. सो दैट वॉल्व इज इम्पॉर्टेंट. सो दिस इज अबाउट द पोडियल केनाल और उनका फंक्शन. द नेक्स्ट थिंग इज अबाउट द ट्यूब फीट. सो दीज स्ट्रक्चर दीज आर द ट्यूब फीट विच इज प्रेजेंट ऑन द बोथ द साइड्स एंड देर आर ओनली 4 रोज ऑफ ट्यूब फीट इन ईच स्टारफिश. सो यहाँ पे सिर्फ 4 ही रोज होती हैं. मीन्स अगर यहाँ देखा जाए तो सिर्फ 1, 2, 3, 4
चार ही आर्म्स के अंदर जो है ट्यूबफिट की रोज प्रेजेंट होंगी, फिफ्थ आर्म में ट्यूबफिट की रोज प्रेजेंट नहीं होती है। सो या तो चार ये हो जाएंगी या चार ये हो जाएंगी या ये चार हो जाएंगी, तो एनी फोर ऑफ देम हैविंग द ट्यूबफिट, फिफ्थ वन के पास ट्यूबफिट नहीं होती है। नाउ द ट्यूबफिट इज फॉर द दिस स्ट्रक्चर को अगर हम और भी ज्यादा डिटेल में पढ़ें तो सिंगल ट्यूबफिट कंजिस्ट ऑफ एन अपर सैक लाइक एम्प्यूला, मिडल ट्यूबुलर पोडियम एंड लोअर डिस्क लाइक सकर। तो यहाँ थैले की तरह एम्प्यूला, ट्यूब की तरह पोडियम और नीचे सकर जो है डिस्क लाइक सकर जो है प्रेजेंट होता है। सो दिस इज अबाउट द ट्यूब फिट एंड दे आर हैविंग स्ट्रॉन्ग लॉन्गिट्यूडनल मसल्स प्रेजेंट इन दैम, क्योंकि इनका काम है पानी को बाहर निकालना, सो दे कंसिस्ट ऑफ स्ट्रॉन्ग मसल्स। राइट, नाउ द नेक्स्ट थिंग इज अबाउट कि जो एम्बुलेटरल सिस्टम है वो मस्क्यूलर वॉल से लाइंड होता है और पूरा का पूरा एम्बुलेटरल सिस्टम या वाटर वेस्क्यूलर सिस्टम जो है वो सीलियाज उनके सरफेस के ऊपर पूरे के ऊपर लगे होते हैं एंड दे कैन बी लाइंड बाय सिलिएटेड एपिथीलियम एंड कवर्ड अकॉर्डिंग टू देयर पोजिशन बाय एपिडर्मिस और सिलोमिक एपिथीलियम। द मस्क्यूलर लेयर इज स्पेशली वेल डेवलप्ड इन द ट्यूब फिट, तो ट्यूब फिट में जो है मस्क्यूलर लेयर स्पेशली वेल डेवलप्ड है क्योंकि उनका काम है टू एक्सपेल आउट द वॉटर फ्रॉम द बॉडी ऑफ द ऑर्गेनिज्म। नाउ द नेक्स्ट थिंग इज अबाउट द फिजियोलॉजी, सो फिजियोलॉजी ऑफ एम्बुलेक्रल सिस्टम क्या है, जो पानी है द होल सिस्टम इज फिल्ड विद द वॉटरी फ्लूड विच इज लाइक द सिलोमिक फ्लूड एंड इट इज प्रैक्टिकली आइडेंटिकल विद द सी वॉटर। तो जो सारा का सारा पानी है, जैसे सी वॉटर से जो पानी आता है वो जो अब ऑर्गेनिज्म के अंदर है, सो दैट इज द सिलोमिक फ्लूड। अब ये जो पानी होता है दैट इज वेरी वेरी आइडेंटिकल टू द सी वॉटर, बट द थिंग इज दैट देयर इज अ स्मॉल एक्सेप्शन। एक्सेप्शन ये है कि थोड़े से सिलोमाइसीट्स, लिटिल प्रोटीन, हाई पोटेशियम और आयरन कंटेंट होता है इनमें एज कम्पेयर टू द सी वॉटर, वरना ये ज्यादातर जो सी वॉटर और इसमें कोई और डिफरेंस नहीं होता। द नेक्स्ट थिंग इज दैट इट एंटर्स थ्रू द पोर्स ऑफ द मेट्रोपोराइट एंड सर्क्युलेट थ्रू द सिस्टम बाय द एक्शन ऑफ सीलिया दैट लाइंस द एंटायर सिस्टम। तो जितने भी जो वाटर है वो मेड्रीपोर से एंटर करता है ऑफ द मेड्रीपोराइट एंड जो पूरे के पूरे सिस्टम में सर्कुलेट करता है और विद द हेल्प ऑफ द सीलिया। तो सीलिया जो है क्योंकि उसके पूरे के पूरे सिस्टम को लाइन करती है तो उसकी मदद से वो पूरे के पूरे सिस्टम में जो वाटर है सर्कुलेट करता है। अब द फैक्ट इज दैट देयर इज अ स्टेडी इनटेक ऑफ वाटर टू द मेड्रीपोराइट इंडिकेट्स दैट सम लीकेज ऑफ वाटर टेक्स प्लेस टू द ट्यूब फीट, कि हर वक्त जो है पानी मेड्रीपोराइट से एंटर करता ही रहता है तो थोड़ा बहुत लॉस जो है पानी का होता है ट्यूब फीट से। एंड द नेक्स्ट थिंग इज दैट द सीलिया, द सर्फेस सीलिया ऑफ द मेट्रीपोराइट। अब हमने देखा था कि मेट्रीपोराइट के सर्फेस के ऊपर बहुत सारे सीलिया होते हैं, तो उनका काम होता है कि सैंड और अदर जो डेब्रीज आती हैं कोई भी वो उनको हटा देना, दैट प्रिवेंट्स द क्लोगिंग ऑफ द पोर। तो पोर को बंद होने, पोर्स जो होते हैं प्रेजेंट होते हैं ऑन द सर्फेस ऑफ द मेट्रीपोराइट, उनको बंद होने से बचाने के लिए देयर आर वेरियस सीलिया दैट आर प्रेजेंट ऑन द सर्फेस ऑफ द मेट्रीपोराइट। Now the main thing is कि ambulacral system क्यों present है in starfish? So this ambulacral system is present because it plays a very important role in locomotion and adherence to the substratum. तो चलने में, locomote करने में और substratum मतलब कि किसी चीज के साथ चिपकने में, उसके साथ ठहरने में और locomotion में बहुत ज्यादा help करता है, और ये respiration में भी एक अपना important role निभाता है। So this is very important system and it helps in like various functions including locomotion and then adherence to the substratum or attaching to the substratum. The third one is the respiration also. And जब locomotion होती है तो इस system, that system, this ambulacral system, it act like a hydraulic system. तो hydraulic system की तरह act करता है जब बात आती है locomotion के लिए. So this is about the ambulacral system which consists of like starting from this madreporite, then it consists of stone canal, ring ambulacral vessel, radial ambulacral vessel, then the podial canals and the tube feet. So this whole constitute the ambulacral system and is very important from the exam point of view also. So I hope that you liked that video, and if you liked it then please don't forget to subscribe, like, share, comment. Thank you.